सोनालिका DI60 है, 2011 मॉडल है। 2,75,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। छतरी है नहीं साथ में। ये 22 सर है, 368, 2013 मॉडल है। 2,90,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। ये सभी ट्रैक्टर है, पता है ट्रैक्टर मंडी में सेलिंग के लिए खड़े हैं। आप कोई मर्जी से अपना कोई चीज़ ट्रैक्टर ले सकते हैं। ये वाई स्वराज है, 744 FE, 2008 मॉडल है। 3,20,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की भी। ये न्यू लैंड है, 3630 सुपर, 2013 मॉडल है। 4,50,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। ये फार्म ट्रैक 30 है, 2005 मॉडल है। 2,40,000 रुपये कीमत है भाई। ICER 312 भाई, 2007 9 मॉडल है, 2009 मॉडल भाई। इसकी कीमत भाई 1,35,000 रुपये कीमत है। सॉरी दोस्तों, 2001 मॉडल है, 9 नहीं है ये। 1,35,000 रुपये कीमत है। सोनालिका DI60 इंटरनेशनल 2001 मॉडल है, 1,85,000 रुपये कीमत है। ICER 241 है भाई, 2012 मॉडल है। 2,15,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक चैंपियन 2013 मॉडल है। 3,60,000 रुपये कीमत है भाई। 265 DI 2010 मॉडल, 2,60,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। ये सोनालिका इंटरनेशनल DI35 2013 मॉडल है। 3,40,000 रुपये कीमत मांग रखी भाई। न्यूलैंड 3630 है भाई, ये सुपर 2014 मॉडल है। 4,30,000 रुपये कीमत है भाई। सोनालिका इंटरनेशनल DI35 है भाई, 2007 मॉडल है। 2,60,000 रुपये कीमत मांग रखी है। ये फार्म ट्रैक चैंपियन है, 2007 मॉडल, 2,20,000 रुपये कीमत है इस ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक चैंपियन है, 2011 मॉडल है। 3,15,000 रुपये कीमत मांग रखी है ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक है भाई, 60 2007 मॉडल, 2,75,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। ये फार्म ट्रैक 60 2007 मॉडल है। यूट्यूब पे चढ़ा हुआ है। फार्म ट्रैक 60 है भाई, 7 मॉडल, 2,80,000 रुपये कीमत है। कोई नहीं। ये पावर ट्रैक 434 BS प्लस है, 2016 मॉडल, 3,90,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक है चैंपियन 35 है भाई, 2006 मॉडल है। 7 पूरे 2.5 लाख रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक 60 है भाई, 1996 मॉडल है। 1,80,000 रुपये कीमत मांग रहे ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक 45 है, 2012 मॉडल है। 3,70,000 रुपये कीमत। अगले वाले पिछले नए टायर हैं ये भाई। फार्म ट्रैक है 60 है, 2007-8 मॉडल है। 2,70,000 रुपये कीमत है। फार्म ट्रैक 60 2001 मॉडल है। 2,20,000 रुपये कीमत मांग रही है ट्रैक्टर की। फार्म ट्रैक है चैंपियन 2008 मॉडल है। 2,25,000 रुपये कीमत है।